गर्मी से बेहाल दादाजी और बंदर मिलकर एक जादुई कूलर बनाते हैं। कड़ी मेहनत के बाद जादुई कूलर बनकर तैयार हो जाता है। दादाजी कूलर में पानी की जगह जादुई लिक्विड डालते हैं। उसके बाद दादाजी कूलर को ऑन करते हैं और कूलर में से ठंडी हवा आती है। दादाजी और बंदर खुशी से नाचने लगते हैं। उसके बाद दादाजी चारपाई डालकर कूलर के सामने ही मजे से सो जाते हैं। इधर गांव में लोग गर्मी से बेहाल थे। तभी बंदर कूलर में लगा रेड कलर का स्विच दबा देता है, जिसके बाद अचानक से कूलर से तेजी से बर्फीली हवाएं निकलने लगती हैं और पूरे गांव में फैल जाती है। गांव वाले बर्फीली हवा को देखकर खुशी से नाचने लगते हैं, लेकिन उनकी खुशी कुछ ही पल में मातम में बदल जाती है और सभी लोग बर्फीली हवा से जमने लगते हैं और वहीं मर जाते हैं। पूरे गांव में लाशों की कतार लग जाती है। तभी दादाजी अचानक से उठ जाते हैं और बर्फीली हवा देखकर तुरंत कूलर में लगा रेड कलर का स्विच बंद कर देते हैं। दादाजी समझ जाते हैं कि यह बंदर की शैतानी है। दादाजी गुस्सा हो जाते हैं और तुरंत लाठी उठाकर बंदर को मारकर भगा देते हैं। फिर दादाजी जोर जोर से चिल्लाकर रोने लगते हैं। फिर भी कोई लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।